बच्चे बीमार, पूरा घर परेशान। आपको करना है एक इंतहाई अहम काम और बहुत ही मामूली। सिर्फ 13 लहसुन के जव्वे लेने हैं, उनको छीलना है और छीलकर सूती धागे में उनको परो लेना है हार की तरह और फिर बच्चे के गले में डाल देने हैं। गले में आप इस तरह से डालेंगे कि ये शर्ट के अंदर हो। जी, कमीज के अंदर आपने उनको पहनाना है गले में और आप देखेंगे कि सिर्फ चंद ही दिनों में आपका बच्चा सेहतमंद, तंदुरुस्त और हंसता खेलता नजर आएगा।